आधार कार्ड, किसान भाइयों जमीन का भी बनेगा आधार कार्ड। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि गांव में अक्सर जमीन को लेकर बहुत सारे लड़ाई झगड़े चलते रहते हैं, जो अब केंद्र सरकार ने इस लड़ाई झगड़े को खत्म करने के लिए एक सॉल्यूशन निकाला है। अब सरकार सभी लोगों को आधार कार्ड की तर्ज पर जमीन का भी आधार कार्ड बनवा रही है। जो जमीन का आधार कार्ड बनाया जाएगा, उसे भू आधार कार्ड के नाम से जाना जाएगा। अब पूरी जमीन का लोगों को डिजिटली रिकॉर्ड रखा जाएगा, जिसमें जिसमें कि जमीन से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान मिलेगा। भू आधार कार्ड में जमीन का नक्शा, जियो टैग, जमीन को खरीदने व बेचने का पूरा रिकॉर्ड डिजिटल तौर पर रखा जाएगा। यहाँ पर आपको हम यह भी जानकारी देने वाले हैं कि कहाँ से भू अधिकार बनेगा। आपको बता दें कि हर जमीन का यूनिक लैंड पर्सनल इंफॉर्मेशन नंबर ULPIN सिस्टम 14 अंकों की अल्फा यूमेरिक यूनिक आईडी है, जो पर्सनल के ऊपर निर्देशों लैंड लीजेंड पर आधारित है। भू अधिकार प्रणाली को लगभग 29 राज्यों में 31 दिसंबर से लागू किया गया है। 31 जुलाई 2024 को माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा संसद के बजट में पेश करके अब भू आधार प्रणाली को गति प्रदान की है। राज्य सरकार को प्रणाली का जिम्मा दिया गया है। आपको बता दें कि इस सिस्टम को पूरे देश में अंतर्राष्ट्रीय मानकों में ECCMA व OGC का पालन करते हुए लागू किया जा रहा है। बेनिफिशियरी व भू के फायदे। भू आधार कार्ड जाने से जमीन से विवाद होते रहते हैं, इनको छुटकारा मिलेगा। जमीन के मालिकों का नाम, उसका विवरण, वर्तमान समय में जमीन बेचने में आसानी हो जाएगी और जमीन से सैटेलाइट का जियो टैग होगी। भू आधार से जमीन पर लोन लेना होगा तो लोन आसानी से मिल जाएगा। जमीन का डिजिटल रिकॉर्ड होगा। जमीन से जुड़ी मामलों का भ्रष्टाचार खत्म होगा। भू आधार कार्ड कैसे बनाएं? सभी राज्यों को भू आधार कार्ड बनाने के लिए आवेदन शुरू हो गए हैं। भू आधार कार्ड बनवाने के लिए आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, ना ही आपको ऑनलाइन आवेदन की जरूरत पड़ेगी। केंद्र सरकार द्वारा भू आधार बनाने के लिए राज्यों को आदेश दिया गया है। राज्य सरकार भू आधार कार्ड बनाने के लिए प्रत्येक गांव में कैंप लगाकर डाटा कलेक्ट होगा। आपको भूमि का मापन ड्रोन व सैटेलाइट की मदद से मापन होगा और उसे डाटा डिजिटलाइज कर कार्ड में रूप में प्रत्येक नागरिक को निःशुल्क दिया जाएगा। धन्यवाद।